धक धक करने लगा, धक धक, वेट रियली धक धक, बट साइंस बोलती है इसकी साउंड तो लब डब होती है। एक्चुअली हार्ट में 4 वाल्व्स होते हैं और चारों वाल्व्स एक गेट की तरह आप समझ सकते हो। वो जब भी चारों वाल्व्स जब बंद होते हैं, क्लोज होते हैं, तो लब डब साउंड जनरेट होता है। जैसे कि ये गेट तरह के गेट होते हैं जिसका नाम है बाइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व एंड 2 सेमी लूनर वाल्व्स। जो फर्स्ट 2 वाल्व होते हैं ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स के क्लोज होने से लब साउंड प्रोड्यूस होती है। ये जो वाल्व है जो सेमी लूनर वाल्व है उसके क्लोज होने से डब साउंड प्रोड्यूस होती है और ये हमारा लब डब साउंड हो गया, ना कि धक धक। गॉट इट?